नमस्कार सभी को। मैं हूं डॉक्टर अभिषेक शुक्ला, एमबीबीएस एमडी फ्रॉम डिपार्टमेंट ऑफ रेस्पिरेटरी मेडिसिन, किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी लखनऊ। आज मैं बात करूंगा मौसमी एलर्जी, उनके खांसी और उनके जुड़े लक्षणों से कि आखिर ये होता क्या है, इससे बचाव कैसे कर सकते हैं, आगे इनसे इलाज क्या है इन चीजों का। तो हम शुरुआत करते हैं कि मौसमी एलर्जी होती क्या है। मौसमी एलर्जी वो चीज होती है जिसमें हम बार बार सर्दी खांसी मौसम बदलने पे हमें बार बार छींकते हैं, खांसते हैं, नाक बहती है और लगातार हमें टिश्यू पेपर का यूज करना पड़ता है। तो ऐसी चीजें एलर्जी राइनाइटिस की परिभाषा में आती हैं। तो इनके लक्षण बेसिकली हम जानना चाहते हैं कि लक्षण क्यों होते हैं। होता यह है कि जैसे ही मौसम बदलते हैं हम एटमॉस्फेयर में डिफरेंट डिफरेंट पॉलन ग्रेन्स, ग्रास, ऐसे सब्सटेंसेस से कांटेक्ट में आते हैं जिससे हमारे इम्यून सिस्टम की एक्टिवेशन होती है और इम्यून सिस्टम एक्टिवेट होकर उनके खिलाफ हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस करते हैं, जिसकी वजह से जो ये सिम्टम्स होते हैं, उनके लक्षण होते हैं, वो आते हैं। जैसे कि नाक बहना, जुकाम बने रहना, गले में खराश रहना, ये बहुत ही कॉमन लक्षण है एलर्जिक राइनाइटिस के। और ये अगर एलर्जिक राइनाइटिस एक तरह से एलर्जिक मार्च होता है, पहले वो नाक से शुरू होके फिर वो धीरे धीरे गले से होते होते फेफड़े तक चली जाती है। तो अगर इसको शुरुआती समय में ना रोका गया नाक के लेवल पे, तो ये फिर जाके फेफड़े की एलर्जी बन जाएगी, जिसको हम कि अस्थमा कहते हैं। तो बेसिकली यही होता है कि ये लक्षण कुछ ही लोगों में होते हैं, कुछ लोगों में नहीं होते हैं। तो जो लोग पहले से ही एलर्जी से प्री डिस्पोज होते हैं, जिनके या तो जेनेटिक बेसिस पे हो ऐसा, या फिर पहले से कोई जेनेटिक फैक्टर्स हो, तो वो लोग ज्यादा ही रिस्क फैक्टर पे होते हैं इन बीमारियों से ग्रसित होने के। तो उसके में ये होता है कि जो पॉलन ग्रेन हुआ या बाहरी के एलर्जेंस हुए, वो जब नाक के रास्ते जब आपके एपिथेलियम से कांटेक्ट में आते हैं, तो इम्यून सिस्टम उनके खिलाफ रिएक्शन माउंट कर देता है, जिसमें वो कई तरह के पदार्थ निकालता है जिनको हम हिस्टामिन कहते हैं, जो कि इन सब लक्षणों के लिए जिम्मेदार। तो बेसिकली होता यह है कि बेसिकली एक तरह खुजली स्टार्ट होती है, नाक की खुजली होते होते ये नाक में पानी आना, आंखों से पानी आना, आंखों में खुजली होना, ये बहुत ही आम समस्याएं हैं जो कि एलर्जिक पेशेंट को होती है। और इसको कहते हैं, अगर यही चीज आपके लंग्स में चली जाए तो व्हीजिंग की साउंड आती है, जिसको हम लोग कहते हैं अस्थमा लोकल लैंग्वेजेस में। तो मौसमी एलर्जी के कारण हम जानना चाहते हैं। तो बेसिकली ये होता है कि मौसमी एलर्जी उन लोगों में ज्यादा होती है जो लोग अक्सर या तो परिवार से जुड़े होते हैं, या फिर ऐसे लोग जो कि मतलब खेती बाड़ी का काम ज्यादा करते हैं। वैसे लोगों को ज्यादा वहां पे पॉलन, डस्ट, ग्रास जो मिलती है, उनसे दिक्कतें होती हैं। तो दिक्कतें में क्या क्या लक्षण हो सकते हैं जिससे आप सस्पेक्ट कर सकते हैं कि हमको एलर्जी की समस्या है। पहला हो सकता है छींक आना, कोई भी मान लीजिए आपने धूल मिट्टी से दिक्कत होना, घर में चूल्हे चौके पे आप कुछ छौका कर रहे हैं उससे आपको दिक्कत होना, बहती या बंद नाक जो कहते हैं हम लोग, या आंखों से पानी आना, आंखों में खुजली होना, खांसी आना, थकान बने रहना। इतनी थकान नहीं कि आप काम ना कर पाए, पर आपको दिन भर हल्की फुल्की थकान बनी रहती है। उसमें अलग अलग मौसमों में अलग अलग तरह की एलर्जी होती है और वो अलग अलग वजहों से होती है। जैसे बसंत ऋतु की हम बात करें तो उसमें मेन जो पेड़ों के जो पॉलेंस होते हैं वो जाके आपको एलर्जी सेंसिटाइज करते हैं। उसके बाद गर्मी होती है, गर्मी में जो घास होते हैं, जो राई ग्रास होते हैं, इन सब से आपको जिन पर्सन को दिक्कतें होती हैं, वो लोग ज्यादा इससे एक्सपोज होने पे रिस्पॉन्स शो करते हैं। उसके अलावा सर्दी में जो ठंडी हवा होती है, उससे जो सेंसिटाइज पेशेंट होते हैं उनमें एलर्जी के लक्षण आना बहुत ही आम बात है। तो ये एलर्जी की बात करना क्यों जरूरी, ये हम समझते हैं। मौसमी एलर्जी और खांसी का क्या रिलेशन है। देखिए, अगर जो बाहर की जो पॉलन है या बाहर की जो एलर्जी की जो समस्या है, अगर वो सीधे फेफड़े में जाती है, तो एलर्जन नाक के रास्ते होते होते वो फेफड़े में जाते हैं। फेफड़े में जाके वहां के जो म्यूकोसा होती है उनको इरिटेट करते हैं। इरिटेट करने पे एक रिस्पॉन्स, जो बॉडी का इम्यून सिस्टम का रिस्पॉन्स आता है, वो ये लक्षण पैदा करता है। तो इसको हम लोग कॉमन भाषा में जो होता है हे फीवर कहते हैं, आप लोग नाम सुना होगा, हे फीवर या फिर एलर्जिक राइनाइटिस, नाक में इन्फ्लेमेशन। तो इसमें जो फीचर्स होते हैं हे फीवर के, उनमें ये कॉमन ये होते हैं कि 2 हफ्ते से अधिक आपको या तो खांसी आ रही है, या लगातार आपको खांसने की इच्छा हो रही है क्योंकि गले में ऐसा लग रहा है कुछ फंसा हुआ रह रहा है आपके, या फिर आपको कोई दवा ले रहे हैं, जैसे एंटीहिस्टामिनिक ले रहे हैं या नेजल डिकंजेस्टेंट ले रहे हैं, उनसे आपको आराम मिल रहा है, या गले में खुजली है, या फिर आंखों से पानी आना, आंखों में खुजली होना, और बिना वजह थकान होना। तो इन सब वजहों, अगर आपको ये सब लक्षण है, तो आप एक तरह से आप सस्पेक्ट कर सकते हैं कि हमको एलर्जी की समस्या है। तो इन सब सिचुएशंस में आपको सजग रहना पड़ेगा और अपने डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा। तो डॉक्टर को दिखाएं कब,
अगर एलर्जी आपको है और दवा लेने पे भी राहत नहीं मिल रही है आपको, और परसिस्टेंट दवा करने के बाद भी आपको दिक्कत बनी रह रही है तब, और अगर आपके नाक में पॉलिप या कुछ ऐसी चीजें या अस्थमा या सस्पेक्ट कर रहे हैं आप, तो ऐसी सिचुएशन में आपको अपने डॉक्टर को जरूर कंसल्ट करना चाहिए। इसका बेसिकली ये होता है कि ये एलर्जिक मार्च होता है। एलर्जिक मार्च, या अगर आपने शुरुआत में पॉलन से आप एक्सपोज हुए, उसके बाद आपका हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन बना, उसके बाद धीरे धीरे वो नाक के रास्ते होते होते सीधे वो फेफड़े तक पहुंच जाएगा। फेफड़े की नलियों में सिकुड़न आएगी, सिकुड़न की वजह से सीटी जैसी आवाज आती है। तो ऐसे मरीज जिनको एलर्जिक राइनाइटिस होता है, अगर वो समय पे इलाज ना ले तो उनका बाद में जाके अस्थमा में डेवलप करते हैं। क्यों डेवलप करते हैं? क्योंकि उन पेशेंट्स में जो सिम्टम्स होते हैं पर्सिस्ट रहते हैं, वो धीरे स्प्रेड कर जाते हैं। इसी को एलर्जिक मार्च कहते हैं। जैसे नाक से शुरू हुआ और फेफड़े के आखिरी कोने, जिसको एल्वुलाई कहते हैं, वहां तक पहुंचा। एक्सटर्नल नेजाई जो नाक का होता है, और एल्वुलाई जो फेफड़े का आखिरी टर्मिनल होता है, वहां तक पहुंचता है ये बीमारी। तो इसलिए इसका उपचार और डॉक्टर को दिखाना बहुत ही जरूरी है। तो अब इसके निदान के या उपचार के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं? तो पहला चीज तो है कि एलर्जी से हम लोग बचाव करें। एलर्जी से बचाव करने के लिए हम लोग क्या क्या कर सकते हैं? एलर्जी से बचाव करने के लिए पहली चीज है कि हम लोग को जो ये डस्ट है, पॉलन है, इनसे दूरी बनाए रखनी पड़ेगी। धूल मिट्टी से दूर बने, कहीं भी बाहर निकले तो मुंह ढक के निकले, मास्क लगा के निकले। जरूरी नहीं N95 ही लगाए, कॉमन मास्क भी लगा के। अगर मास्क नहीं है, गांव के लोग हैं जिनको मास्क नहीं मिल पा रहा है, वो गमछा भी लगा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और ऐसी जगह पे काम करना उससे बचे जहाँ पे बहुत ज्यादा धूल मिट्टी हो। जो सीमेंट फैक्ट्रियां होती हैं, जो ये घास ये जो पशु को खिलाने के लिए ये सब चारे होते हैं, वहां पे बहुत ज्यादा डस्ट होती है, और डस्ट उनको रिएक्शंस करती है, जिससे एलर्जी होती है। एलर्जी कई तरह की हो सकती है। हम यहाँ पे सिर्फ नाक और उससे जो सांस की एलर्जी की बात करें। एलर्जी सही में कहीं भी हो सकती है। पेट की एलर्जी हो सकती है, नाक की एलर्जी, सांस की एलर्जी, उसके बाद चमड़ी के स्किन एलर्जी जो बोलते हैं हम लोग। तो ये एलर्जी कई तरह की हो सकती है, डिपेंड करता है कौन सी कॉमन है। तो अभी इस मौसम बदलते जो मोस्ट कॉमन होती हैं, वो होती हैं आपकी जो एलर्जिक राइनाइटिस होती है और अस्थमा होती है। ये एक तरह से सीक्वल है कि आपको पहले एलर्जिक राइनाइटिस हुआ, वो मार्च ऑन करके आपको अस्थमा पे तरफ ले गया। तो हम बात कर रहे थे उपचार की। तो पहली चीज थी कि हमें ऐसी जगहों को अवॉइड करना है जहाँ पे हमें एक्सपोजर का रिस्क है। दूसरी चीज है कि हमें बाहर जाते समय पूरे शरीर के कपड़े पहनने चाहिए, और नहा के या फिर स्नान करके ही बाहर निकलना चाहिए। दूसरी चीज है, हमें बाहर निकलते समय मास्क ये पहनना नियमित तौर पर जरूरी है, अगर हमें पता है कि हमें धूल से दिक्कत है या मिट्टियों से दिक्कत है। और तीसरी चीज है, घर के खिड़की दरवाजे हमें बंद रखने चाहिए मैक्सिमम टाइम, जो कि अगर दिन के समय, जिससे कि जो बाहर की धूल मिट्टी है दिन के दौरान वो ना आए। चौथी चीज, हमें क्राउडेड एरिया जहाँ पे बहुत ज्यादा मरीज रहते हैं या बहुत ज्यादा लोग रहते हैं, वहां पे भी ये होता है कि किसी को एलर्जी है या उसके थ्रू कुछ कम्युनिकेशन हो गया तो आपको भी वो बीमारी पकड़ सकती है। उसके अलावा अगर हम घर के अंदर हैं, तो घर के अंदर का वातावरण हमें साफ सुथरा रखना चाहिए। उसके लिए हम पहली चीज तो आपको बता ही चुके हैं कि घर के खिड़की दरवाजे नियमित बंद रखें, बस समय समय पे ही खोल के वेंटिलेशन के लिए कर सकते हैं। दूसरी चीज है, क्रॉस वेंटिलेशन कमरे में होना चाहिए, ताकि जो अंदर की हवा है वो बाहर जा सके, बाहर की हवा अंदर आके फिर बाहर जा सके। क्रॉस वेंटिलेशन बहुत जरूरी है। उसके अलावा आप अगर एसी यूज करते हैं, एसी का समय समय पे एसी के फिल्टर्स को आपको क्लीन करना रहता है, ताकि उस पर कोई डस्ट वस्ट ना जमा हो। क्योंकि अक्सर कई दिन यूज करने के बाद उस पर डस्ट वस्ट इकट्ठा हो जाती है, तो उस पर आपको बाद में दिक्कतें आती हैं, तो जैसे डस्ट एलर्जी। घर में ह्यूमिडिफायर यूज कर सकते हैं, पर हमें ग्रामीण प्रणाली में ह्यूमिडिफायर या ऐसी कोई चीज को यूज नहीं कर सकता। इसलिए जो हम लोग बेसिकली सजेस्ट करते हैं कि आप बेसिकली धूल मिट्टी वाली चीजों से दूर रहें। और ऐसी चीजें मतलब घर पे अगर छौका लगा रहे हैं या फिर कुछ भी झाड़ू लगा रहे हैं, तो उससे आप ना नाक को बंद करके लगाएं, जिससे कि जो डस्ट उससे जनरेट हो रहा है वो आप तक ना पहुंचे। तो आपको बेसिकली घर बाहर का तो वातावरण आप कंट्रोल नहीं कर सकते, तो बाहर के वातावरण में आपको खुद को बचाना है, और घर के वातावरण को आपको शुद्ध रखना है, ताकि स्वच्छ हवा में आप सांस ले सके और आपको ये लक्षण बार बार होने से बच सके। क्योंकि एलर्जी एक क्या होती है, एलर्जी होती है हमारे शरीर में इम्यूनोग्लोबुलिन बढ़ने के लिए। मेन इम्यूनोग्लोबुलिन होता है आईजीई। आईजीई का अगर हम जांच कराएं, तो ऐसे मरीज जिनमें एलर्जी की समस्या रहती है, उनमें सीरम इम्यूनोग्लोबुलिन आईजीई जिसको हम कहते हैं, वो नियमित तौर पे बढ़ा हुआ आएगा। तो ऐसे मरीज हमेशा रिस्क पे रहते हैं कि आगे उनको और सारी एलर्जी की बीमारियां हो सकती हैं। इसलिए ऐसे मरीज जो एलर्जी के मतलब
प्रीडिस्पोज रहते हैं उनको अपने नियमित समय पे सीरम आईजीई करवाना चाहिए और ईस्नोफिल लेवल भी देखने चाहिए, क्योंकि ये सब मार्कर्स होते हैं कि शरीर में कितनी एलर्जी है, किस प्रतिशत की एलर्जी बढ़ी हुई है। तो ऐसे पेशेंट को नियमित तौर पे सीरम आईजीई करवाना चाहिए ताकि देखने के कि एलर्जी लेवल बॉडी में कितना है। उसके अलावा बचाव के अलावा दवाएं भी हैं। दवाएं जो हैं वो उस समय यूज की जाती है नॉर्मली, जो सर्दी खांसी इसकी दवाएं होती हैं ओवर द काउंटर इजिली अवेलेबल है। किसी आप केमिस्ट के पास जाएंगे वो आपको बता देगा हाँ ये दवा ले लो, ये दवा ले लो, लेकिन आपको उसमें सतर्कता बरतनी है। बेसिकली आपको ये करना है कि अगर आपके सिम्टम ज्यादा लंबे परसिस्ट है तो एक डॉक्टर से ही कंसल्ट करिए। ओवर द काउंटर दवा लेने से आपका सिम्टम कुछ ही दिन का कंट्रोल होगा, बाद में दोबारा अगर वैसी दिक्कतें दोबारा आए, दोबारा आप एक्सपोज हुए तो दोबारा से वो लक्षण दोबारा से आपके पास आ जाए। तो जो दवाएं होती हैं उनमें जो पहला आता है वो होता है ओरल एंटीहिस्टामिनिक, बेसिकली एलर्जिक रिस्पॉन्स होता है ये। तो ऐसी दवा जो कि एलर्जी में क्या हमने बात किया था पहले कि हिस्टामिन रिलीज होता है, तो वैसी दवाएं जो हिस्टामिन के लेवल को कम करेंगी उन दवाओं का उपयोग किया जाता है इस बीमारी को कंट्रोल करने के लिए। कंट्रोल करने के लिए, इलाज नहीं है, कंट्रोल बस किया जाता है। तो कंट्रोल करने के लिए जैसे ओरल एंटीहिस्टामिनिक दवाएं देते हैं, जैसे सिट्रोजिन हुआ, फेक्सोफेनाडिन हुआ, बिलास्टिन हुआ, ये सब दवाएं होती हैं जो कि आपके टैबलेट के फॉर्म में आते हैं, जिनको हम लोग लेते हैं। इनसे कंट्रोल रहती है एलर्जी आपकी। उसके अलावा जो कुछ दवाएं होती है जैसे कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स हुए, स्टेरॉइड जो होते हैं, तो स्टेरॉइड से भी या स्टेरॉइड का बेसिकली काम ये होता है जो शरीर में इन्फ्लेमेशन है, जो कि ये पूरी एलर्जी एक इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस है, तो इन्फ्लेमेशन को पूरी तरह से रोकने के लिए हम कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स लेते हैं। जैसे कि फ्लूटिकाजोन होता है, ब्यूटेसोनाइड्स होता है, इनके हम लोग नेजल स्प्रे लेते हैं। नेजल स्प्रे में क्या होता है कि हम लोग एक दिन एजिलास्टिन और फ्लूटिकाजोन की कॉम्बिनेशन को हम लोग 2 हफ्ते तक देते हैं। उसके बाद हम लोग प्लेन फ्लूटिकाजोन देते हैं 2 हफ्ते तक। टोटल हम लोग 1 महीने के ट्रीटमेंट में अगर किसी पेशेंट को नाक के सिम्टम्स है, जैसे कि नाक बहना, नाक नाक बंद रहना, तो उन पेशेंट्स को अगर हमने 14 दिन डुअल थेरेपी और सिंगल थेरेपी 14 दिन करके दिया, तो ऐसे पेशेंट को लगभग 90% पेशेंट्स में रिकवरी हमें अच्छी देखने को मिलती है। उसके अलावा हम लोग प्रोमोग्लाइन सोडियम होता है जो कि एक तरह से एलर्जिक रिस्पॉन्स में मेडिएट को स्टॉप करने के काम करता है। उसके अलावा नेजल डिकंजेस्टेंट हम लोग लेते हैं। नेजल डिकंजेस्टेंट में हम लोग नेजल ड्रॉप डालते हैं, नेजल सलाइन का ड्रॉप डालते हैं, जिसको नेजल सिरिंजिंग कहते हैं। तो एक एलर्जी के पेशेंट को कुछ जांचें होती हैं जो कि जरूर करानी चाहिए। पहली जांच है कि आईजीई की, उसके अलावा एब्सोल्यूट इसिनोफिल काउंट की, उसके अलावा एक चेस्ट एक्सरे, उसके अलावा एक आपको पैरानेजल साइनस, जो हमारे पैरानेजल साइनस होते हैं, 2 यहाँ पे और 2 आपके ब्रेन फोरहेड पे। तो ये जो साइनसेस होते हैं उनके लिए आपको एक एक्सरे करवाना होता है, जिसमें आपको पता चलता है कि इनका कंजेशन की वजह से तो दिक्कत नहीं है। तो ये 4-5 इन्वेस्टिगेशन होते हैं जो कि हम पेशेंट जो भी एलर्जिक राइनाइटिस के पेशेंट होते हैं या फिर ब्रोंकियल अस्थमा के पेशेंट होते हैं उनमें नियमित तौर पे एडवाइज्ड होता है। इन जांचों से हमें ये पता चलता है कि पेशेंट में दिक्कतें किस लेवल तक है और किस लेवल पे दिक्कत के साथ मरीज हमारे पास आया, उसके बेसिस पे हम उसका इलाज शुरू करते हैं, डिपेंडिंग ऑन की इनिशियल स्टेज है या फिर वो डिफिकल्ट ट्रीट हो गया है। उसके अलावा हम स्पायरोमेट्री भी इन मरीजों को कराते हैं कि अगर वो एलर्जिक राइनाइटिस ब्रोंकियल अस्थमा में कन्वर्ट हो गई है तो हमें कितनी सीवियरिटी है वो अस्थमा की। तो ये सब जांचें हम करवा के उन मरीजों का आकलन करते हैं। उसके बाद बेस्ड ऑन दिस कि उनका क्या स्टेटस है, हम लोग उनकी दवाइयाँ लिखते हैं। तो दवाइयों में हमने अभी बात की। उसके अलावा अगर पेशेंट का एलर्जिक राइनाइटिस अस्थमा के रूप में कन्वर्ट हो चुका है तो फिर उनको इनहेलर पर हमें शिफ्ट करना पड़ता है, क्योंकि अस्थमा बेसिकली क्या है, फेफड़े की एलर्जी है। उसमें क्या होता है, जो सांस की नलियां होती है उसमें सिकुड़न आ जाती है, जिसको हम ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन के रूप में बोलते हैं। तो ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन से क्या होता है कि जब सांस की नलियों में सिकुड़न आ जाती है और सांस लेने में दिक्कत होती है। सांस लेने में दिक्कत होने की वजह से मरीज को सीटी जैसी आवाज आती है। जब भी आप मरीज को दूर से देखेंगे अस्थमा के रोगी को, तो वो आपको दूर से उसमें सांस लेने में सीटी जैसी आवाज आएगी। वो सीटी जैसी आवाज इसलिए आ रही है क्योंकि उसके फेफड़े की नलियां एकदम सिकुड़ी हुई हैं और वहां से हवा निकलने की वो है, वॉल्यूम बहुत कम है। तो उसको हम लोग नापते हैं स्पायरोमेट्री से, और स्पायरोमेट्री में अगर हमें ज्यादा दिक्कत होती है तो हम उस पेशेंट को उस पे ब्रोंकोडायलेटर, जैसे कि हम लोग इनहेलर या फिर ओरल ब्रोंकोडायलेटर पे शिफ्ट करते हैं। तो ये हमारा ट्रीटमेंट तरीका होता है, कैसे पेशेंट को मैनेज करते हैं। अगर पेशेंट हमारे पास एलर्जिक राइनाइटिस के साथ आता है
या फिर प्रोग्रेस कर चुका है एलर्जिक राइनाइटिस विद ब्रोंकियल अस्थमा। ये हमारा बेसिकली ट्रीटमेंट होता है। वैकल्पिक व्यवस्था क्या है? वैकल्पिक व्यवस्था होती है इम्यूनोथेरेपी। इम्यूनोथेरेपी होती क्या है? इम्यूनोथेरेपी ऐसी होती है कि हमें ये जानना होता है कि पेशेंट को किस चीज से एलर्जी है, किस पॉलन से एलर्जी है, किस डस्ट से एलर्जी है, कपड़े में किस चीज से एलर्जी, खाने में किस चीज से एलर्जी है। उसके लिए हम लोग उसको एलर्जेंस होते हैं उन्हीं का मिनिमम डोज में उनको देते हैं, उनकी सेंसिटाइजेशन चेक करते हैं कि उनको उस डोज से कितना रिस्पॉन्स आ रहा है। और उनका देखते हैं कि उसको स्किन प्रिक टेस्ट के रूप में भी देखा जाता है। तो उसमें हम लोग जो एलर्जेंस होते हैं उनको हम लोग स्किन के हैंड के फोर हैंड पे वहां पे हम लोग नीडल के थ्रू प्रिक करके देखते हैं कि उस पेशेंट में कितने एलर्जिक रिस्पॉन्स है और किन किन पॉलन से वो सेंसिटिव है। डिपेंडिंग ऑन दिस उनको बताते हैं कि वो पॉलन से एक्सपोज ना हो, उससे दूरी बनाए रखें। इसको हम लोग कहते हैं स्किन प्रिक टेस्ट। स्किन प्रिक टेस्ट का एक वर्जन है तो आपका उसको कहते हैं सबलिंगुअल इम्यूनोथेरेपी। इम्यूनोथेरेपी एक इलाज की तरह है। सबलिंगुअल इम्यूनोथेरेपी इसमें क्या होता है, हम जो दवाएं होते हैं वो हम लोग ओरली देते हैं। ओरली मतलब सबलिंगुअल रूट से उन पेशेंट्स को हम लोग लंबे समय तक फॉलो अप करते हैं और धीरे धीरे सेंसिटाइज करते करते उनका हम लोग बीमारी का इलाज प्रोग्रेसिव करते हैं। तो ऐसे बहुत सारे मरीज आते हैं जिनको ये समस्या बहुत दिनों से बनी हुई है, जैसे सूखी खांसी आना, छींक आना, नाक बंद रहना, नाकों में खुजली, आंखों में खुजली, ये सब रहती है। तो इन सब पेशेंट को हम लोग रेगुलर रिस्पॉन्स मॉनिटर करते हैं और इसलिए जरूरी है कि अगर आपका इलाज कहीं से चल रहा है तो आपको नियमित तौर पे वहाँ फॉलो अप करना चाहिए ताकि आपको बार बार उसका रिस्पॉन्स इवेल्युएशन हो पाए कि आपको उस दवा से कितना फायदा हुआ है और आगे आपका क्या प्रोग्रेशन है और आप कैसे आगे दवा उस बीमारी का रिवर्जन कर पाएंगे। हमारे इस बात में मुख्य जो बिंदुएं रही हैं, एलर्जिक राइनाइटिस है वो अस्थमा में प्रोग्रेस कर सकती है, इसलिए समय पे उसका इलाज कराना बहुत जरूरी है। अगर लक्षण बने रहें तो आपको डॉक्टर से सलाह जरूर लेनी चाहिए। ओवर द काउंटर मेडिकेशन या फिर केमिस्ट के इलाज के भरोसे नहीं बैठना चाहिए। उसके अलावा अगर ये बीमारी आपकी प्रोग्रेस बढ़ गई है तो आपको बेझिझक इसका इलाज लेके और इसके फॉलोअप में काफी जरूरी है कि आपको बार बार आगे फॉलोअप कराना पड़ता है। और फॉलोअप में आपको ये देखना है कि जो एलर्जी की समस्या बनी है वो नियमित तौर पे कितनी बनी है और कितनी आगे तक इसका इलाज चलेगा। और कोई अगर आपको समस्या हो तो हमें आप बेझिझक कांटेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।